दोस्तों नॉइस हेलो प्लस स्मार्ट वॉच परचेज करना चाहते हो उससे पहले ये सुनिए, ये 3 वेरिएंट्स में आता है, इलाइट ब्लैक, ब्लू एंड सिल्वर। 3000 के अंदर अंदर आपको मिल जाएगा। दोस्तों इसमें मेटालिक बिल्ट देखने को मिलती है जो कि ग्लॉसी एंड ब्रश्ड फिनिश के साथ आती है। 1.46 इंच का मैसिव डिस्प्ले इसमें देखने को मिलता है जो कि एमोलेड डिस्प्ले है और इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी सपोर्टेड है। और इसमें एक प्रीमियम मेटालिक स्ट्रैप हमें देखने को मिलता है जो कि वॉच की क्वालिटी को काफी एनहांस कर देता है। उसके अलावा इसमें ब्लूटूथ कॉलिंग, 100+ वॉच फेसेस, 100+ स्पोर्ट्स मोड्स इसके अंदर है। उसमें जो बैटरी है ये 300 mAh की बैटरी देखने को मिलती है जो कि काफी बड़ी बैटरी है। 2 घंटे के अंदर ये चार्ज हो जाती है। 7 दिन तक आप इसे नॉर्मल यूसेज में यूज कर सकते हो वॉच को, और 30 डेज तक का स्टैंड बाय टाइम हमें इसमें देखने को मिलता है। उसके अलावा इसमें IP68 वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस है, यानी कि नॉर्मल बारिश में और डस्ट इन्वायरमेंट में आप इसको आसानी से यूज कर सकते हो। दोस्तों करंट प्राइम सेल में ये 2799 में बिक रहा है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है।